हे गाइस, वेलकम टू अभिनी ऑटो व्लॉग्स। मेरा नाम है अभिषेक और आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं 2021 महिंद्रा XUV 500 के इंटीरियर के बारे में। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ 2021 महिंद्रा XUV 500 के क्लियर इंटीरियर स्पाई शॉट्स, जिसका क्रेडिट जाता है गाड़ीवाली.com, जिन्होंने इन इमेजेस को हम लोगों के साथ शेयर किया। अगर आप इन इमेजेस में देखेंगे तो जो इंटीरियर है वो अप मार्केट लग रहा है, मीन्स काफ़ी ज़्यादा अपडेटेड है और कहीं ना कहीं जो महिंद्रा बेंज के अंदर इंस्पायर्ड डुअल स्क्रीन डैशबोर्ड आता है उसी की तरह रिसेम्बलेंस कर रहा है। अर्ली स्पाई शॉट से क्लियर हो चुका था कि महिंद्रा XUV 500 के अंदर डुअल स्क्रीन सेटअप आएगा, बट इन इमेजेस से ये क्लियर हो जाता है और जो परफेक्ट लुक यहाँ पर इंटीरियर का निकल कर आ रहा है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है और कार काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम भी लग रही है। वह अगर स्क्रीन की बात करूँ तो डुअल सेटअप के अंदर है। जब कार ऑफ होगी तो आपको ये बिल्कुल एक स्क्रीन नज़र आएगी, बट जब ये ऑन होगी रात के टाइम पर तो कुछ इस तरीके से डुअल सेटअप का यहाँ पर लुक देगी। वहीं अगर आप डैशबोर्ड देखते हैं तो पूरा डैशबोर्ड लेदर रैप्ड लग रहा है, बट ये देखना होगा कि ये फेक लेदर है या फिर इसके अंदर पूरा लेदर ईट वर्क किया हुआ है। बट अगर लेदर ईट होगा तो काफ़ी ज़्यादा और प्रीमियम लुक ज़रूर आएगी। वहीं अगर आप इसके डोर पैनल्स देखते हैं तो वहाँ पर वुड फिनिश की हुई है और साथ ही जो डोर हैंडल्स हैं और डोर लॉक हैं वो मेटल के बने हुए और काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश भी लग रहे हैं। डोर हैंडल्स के पास अगर आप ध्यान से देखेंगे तो वहाँ पर आपको पावर एडजस्टेबल फ्रंट सीट्स के बटन्स मिलते हैं विद मेमोरी फंक्शंस। सो 6 वे पावर एडजस्टेबल सीट्स तो मिलेंगी, बट हो सकता है कि 8 वे भी इसके अंदर मिल जाए। सो देखना हो कि आगे जब लॉन्च होती है तो कितने वे सीट्स एडजस्टेबल हमें मिलते हैं। साथ ही जो स्टार्ट स्टॉप स्विच का बटन है वो भी नियर एसी वेंट्स के पास हमें मिल जाता है। लेदर ऐप स्टीयरिंग व्हील है जो कि डी कट है और या आप उसको फ्लैट बॉटम कह सकते हैं। उसी के ऊपर हमें ऑडियो और क्रूज कंट्रोल्स के बटन्स भी मिल जाते हैं। वहीं अगर आप इसके इंटीरियर ध्यान से देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं जो रिसेम्बलेंस आएगी वो BMW X1 और मर्सिडीज बेंज इंस्पायर्ड लुक आपको जरूर लगेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुक यहाँ पर दे रहा है। एसी वेंट्स की जो प्लेसमेंट है वो इंफोटेनमेंट सिस्टम के नीचे दी हुई है। साथ ही उसी के नीचे हमें मिल जाते हैं डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल पैनल्स, जिसके अंदर हमें फिजिकल बटन्स भी देखने के लिए मिल जाते हैं। इन स्पाई शॉट से काफ़ी चीज़ें और क्लियर अप हो जाते हैं, जैसे कि लेदर ऐप सेंटर आर्मरेस्ट होगा जो कि फॉर फ्रंट रो सीट्स के लिए होगा। साथ ही जो और फीचर एक्सपेक्टेड हैं इस SUV के अंदर ऑफर किए जाने, जैसे कि पैनोरामिक सनरूफ, इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक विद ऑटो होल्ड फंक्शन और 7 एयर बैग्स। साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि अपकमिंग न्यू जनरेशन XUV 500 के अंदर हमें मिल सकते हैं लेवल 1 ऑटोनॉमस ड्राइविंग एड्स, जैसे कि ऑटोमेटिक इमरजेंसी ब्रेकिंग, लेन कीप असिस्ट एक्सेट्रा। साथ ही महिंद्रा XUV 500 के अंदर एक्सपेक्टेड है कि ये कार हमें दोनों ही सीट कॉन्फ़िगरेशन के साथ मिलेगी, जो कि 7 और 6 सीट कॉन्फ़िगरेशन होगा, जिसके अंदर मिडिल रो के अंदर मिलेंगी कैप्टन सीट्स। और साथ ही अगर मैं इंजन स्पेसिफिकेशंस की बात करूं तो इसके अंदर मिलेंगे हमें 2.0 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन एंड 2.2 लीटर का टर्बो डीजल इंजन, और दोनों ही काफ़ी अच्छी पावर आउटपुट के साथ अवेलेबल होंगे। सो गाइस, ये था मेरी तरफ से एक अपडेट अबाउट ऑल न्यू जनरेशन XUV 500, जो कि एक कमाल की कार होने वाली है। सो इसके इंटीरियर की जितने भी डिटेल्स है वो मैंने आप लोगों से शेयर कर दी हैं। सो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लो अपडेटेड कार न्यूज़ के लिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, बी सेफ एंड बाय बाय।